गैसोलीन लिखा है ना, एरो दिया है, पेट्रोल का टाकी है और अपना ऑयल जाएगा यहाँ पे। एरो दिया है, यहाँ लिखा हुआ है ऑयल, ये ऑयल का है। स्विच ऊपर करना है यानी ऑन करना है, और अब अपनी किट मारेंगे, मशीन चालू हो जाएगी। चोक बता। अब जब फर्स्ट टाइम में स्टार्ट करना है तो चोक बांध लेना है, एक बार अपने मारना है, फिर इसको अंदर डालना है, फिर